हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हाशिम और आप देख रहे हैं यूनिवर्सल टेक्नोलॉजी फॉर ब्लाइंड। और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम वीडियो शो एप्लीकेशन की मदद से वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाते हैं। तो इसकी रिक्वेस्ट बहुत दिन से आ रही थी कैसे वीडियो शो की मदद से हम साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं, तो आज हम वो देखेंगे। ठीक है, वीडियो शो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, तो आप इसे वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। 4.6 की इसकी रेटिंग मिली हुई है और साइज़ है 20 MB। स्पेलिंग है इसकी VIDEOSHOW, वीडियो शो। ठीक है, तो इसमें ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आप मेमोरी कार्ड में अगर आपके कोई साउंड इफेक्ट है तो उसे नहीं लगा सकते। जो इस एप्लीकेशन में जो है साउंड इफेक्ट दिए गए हैं उनका ही आप यूज़ कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे साउंड दिए गए हैं, चाहे वो जानवरों से रिलेटेड साउंड हो, कई सारे जानवरों की आवाज़ है, हाथी की आवाज़ भी है, और कई सारे हथियार जो रहते हैं आदमियों की आवाज़ भी है, और हथियार जो रहते हैं उनकी आवाज़ भी है, तो आप इनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। और भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं इसमें, तो उम्मीद करता हूँ कि इसमें सारे आपकी पसंद के साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे। ठीक है, और एक्सेसिबल तरीका नहीं है ये एप्लीकेशन, एक्सेसिबल तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन एक ट्रिक है, एक मेथड है जिसकी मदद से आप ये जो प्रोसेस है उसको पूरा कर सकते हो। और मैं साउंड इफेक्ट लगा सकता हूँ, फिर तो आप भी लगा सकते हो। ठीक है, तो बस इस वीडियो पर बने रहिए और स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे वीडियो शो का होम पेज ओपन हो चुका है और इसके सारे ऑप्शन हम पुराने वीडियोस में देख चुके हैं, कौन कौन सा ऑप्शन है इसमें। तो हम डायरेक्ट हमारे जो एडिट वीडियो ऑप्शन है उस पर जाएंगे। उससे पहले एक ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर है इफेक्ट्स। तो इसमें जाके आप इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं, ट्रांजेक्शन डाउनलोड कर सकते हैं और टेक्स्ट स्टाइल डाउनलोड कर सकते हैं, और साउंड इफेक्ट, म्यूजिक, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। इस पर डबल टैप करके दिखा देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे पेज ओपन हो जाता है और चीज़ें शो होती हैं और उनके पास ही डाउनलोड बटन रहता है उनका। स्प्रिंग मेलोडी बटन, डाउनलोड बटन नहीं है, आई डाउनलोड स्टेट मटेरियल आइटम। तो मतलब उनके पास ही डाउनलोड बटन है, उसमें बस डबल क्लिक करना है आपको और वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे कैटेगरीज बनी है इनकी, म्यूजिक, इफेक्ट्स, टेक्स्ट स्टाइल, ट्रांजिशन, फिल्टर, जिफी, स्टिकर्स, साउंड इफेक्ट। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। बैक कर देता हूँ और अब हम वीडियो सिलेक्ट करेंगे, एडिट वीडियो में जाके एडिट वीडियो डबल क्लिक कर दीजिए उस पर। यहाँ पे सारे वीडियोस दिखाएगा वो आपके जो फाइल मैनेजर में है, और अब हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, इसमें से एक उठा लेता हूँ वीडियो। डबल क्लिक कर दिया उस पर मैंने, और अब नेक्स्ट बटन है उस पर क्लिक करूंगा। बहुत दिन से आ रही थी कैसे वीडियो शो की मदद से हम साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। ठीक है, तो पीछे शुरू हुआ है। ठीक है, वीडियो शो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप इसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। 4.6 की इसको रेटिंग मिली हुई है और साइज है 20 MB। पॉज कर देता हूँ। तो इस एप्लीकेशन में जो सबसे मैं बड़ा इशू कहूँगा विजुअल इम्पेयर्ड के लिए, वो ये है कि वो लोग रिवर्स या फॉरवर्ड नहीं कर सकते वीडियो को। यही सबसे बड़ी चीज़ है जो मुझे इस एप्लीकेशन में पसंद नहीं आ रही है। साइटेड लोग तो उसे उंगली से रिवर्स फॉरवर्ड कर सकते हैं वीडियो को, सी कंट्रोल को फिंगर रख के, पर जो विजुअल इम्पेयर्ड है वो ऐसा नहीं कर सकेंगे, क्योंकि उसमें ऐसे कोई बटन दी नहीं है, और सी कंट्रोल भी दिया रहता तो वो भी हम करके दिखा देते, पर वो भी एक्सेसिबल नहीं है। तो आपको बस ये करना है कि वीडियो प्ले करना है, और आप अपना वीडियो में आपको याद रखना है कि आपको कहाँ पे साउंड इफेक्ट लगाना है, और फिर वीडियो को रोक के वहाँ पे आप साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। पूरी प्रोसेस आपकी इसमें एक्सेसिबल रहेगी, आप लगा लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस दिक्कत यही है कि आप वीडियो को रिवर्स नहीं कर सकते, ये नहीं चेक कर सकते कि आपका साउंड सही लगा है या नहीं। ये आपको
वीडियो पूरा मतलब सेव करने के बाद ही देख सकोगे, मतलब पूरी तरह से सेव नहीं, मतलब इसी में देख लोगे, पर यह है कि पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, रिवर्स नहीं कर सकते उसे। तो अब हम इसे देख लेते हैं कैसे करना है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन है, थीम, साउंड, एडिट, सेटिंग। तो साउंड है जो स्पीड तेज है TTS की, फिर भी मैं आपको अपनी आवाज में बताता जा रहा हूँ। जो साउंड लिखा है, जो ऑप्शन है साउंड का, उस पर डबल क्लिक करना है हमें, ठीक है। नीचे 4 ऑप्शन आ गए हैं, म्यूजिक, मल्टी म्यूजिक, साउंड इफेक्ट और वॉइस ओवर। हमने पिछले वीडियो में म्यूजिक ऑप्शन देखा था, कैसे हम वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक लगा सकते हैं, तो हमें बस उसके बाद वाले ही ऑप्शन सिलेक्ट करना है, जो है साउंड इफेक्ट, मल्टी म्यूजिक, साउंड इफेक्ट। डबल क्लिक कर दीजिए। अब वो पेज ओपन हो गया है जहाँ पे हमें साउंड लगाना है, ठीक है। तो कैसे लगाना है, इसमें अब ये ट्रिक है कि आपको वीडियो प्ले करना है और आपको बस पता रहना चाहिए कि कहाँ पे, जब आप वीडियो बना रहे होंगे तो आपको पता रहेगा कि मुझे साउंड इफेक्ट कहाँ लगाना है। बस हमें वीडियो को वहीं पे रोकना है। रोकने के लिए जो बटन रहती है प्ले पॉज की, उस पर ही हमें डबल क्लिक करना है। डन नहीं करना है अभी, बटन बोला, प्ले कर दीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हाशिम और आप देख रहे हैं यूनिवर्सल टेक्नोलॉजी फॉर ब्लाइंड। और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम वीडियो शो एप्लीकेशन की मदद से वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाते हैं। तो इसकी रिक्वेस्ट बहुत दिन से आ रही थी, कैसे वीडियो शो की मदद से हम साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं, तो आज हम वो देखेंगे, ठीक है। वीडियो शो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप इसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। 4.6 की इसको रेटिंग मिली हुई है और साइज है 20 MB। स्पेलिंग है इसकी VIDEOSHOW, वीडियो शो, ठीक है। तो इसमें ये चीज मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आप मेमोरी कार्ड में अगर आपके कोई साउंड इफेक्ट है तो उसे नहीं लगा सकते। जो इस एप्लीकेशन में जो है साउंड इफेक्ट दिए गए हैं उनका ही आप यूज कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे साउंड दिए गए हैं, चाहे वो जानवरों से रिलेटेड साउंड हो। जाइए थोड़ा सा और आगे निकाल देता हूँ, फिर से प्ले करता हूँ। कई सारे जानवरों की आवाज है, हाथी की आवाज भी है। बस यहाँ पे मैंने सही से प्ले पॉज कर दिया। अब मैं जाऊंगा कॉम्फेक्ट, जो म्यूजिक बटन है उस पे। नीचे कॉम्फेक्ट म्यूजिक बटन है, आप स्वाइप कर करके देख लें, उस पर डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पे कई सारे साउंड इफेक्ट दिखा रहा है, वो जो मैंने डाउनलोड किए हैं, ऐप से ही डाउनलोड किए हैं। तो मैं प्ले करके दिखा देता हूँ एक दो। धमाके की आवाज है ये। तो ये सारी कुछ साउंड इफेक्ट हैं और भी बहुत सारे हैं। और आपको चाहिए अगर और ज्यादा साउंड इफेक्ट, तो यहाँ पे एक डाउनलोड बटन है, इस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। एक नया पेज ओपन होगा जिसमें साउंड इफेक्ट्स रहेंगे बहुत सारे, कैटेगरी वाइज, ठीक है। फीचर, फाइट के साउंड इफेक्ट, गेम्स के साउंड इफेक्ट, एनिमल के साउंड इफेक्ट, साइंस फिक्शन साउंड इफेक्ट, ह्यूमन साउंड इफेक्ट, सीन साउंड इफेक्ट, टेरर साउंड इफेक्ट, वेदर साउंड इफेक्ट, मौसम के, कार्टून के साउंड इफेक्ट, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, गन्स के साउंड इफेक्ट, जो गन्स रहती हैं, और भी वेपन्स है इसमें, चाकू वाकू सबके साउंड इफेक्ट है। तो आप पहले प्ले कर लीजिए, जैसे प्ले करना हो तो उस पर डबल टैप किया और उसके सामने डाउनलोड बटन है, बस उस पर क्लिक करना है तो वो डाउनलोड हो जाएगा। जैसे अगर आप कोई स्टोरी वगैरह बना रहे हैं तो ये साउंड इफेक्ट उसमें लगाएंगे तो अच्छा वीडियो बनेगा, ठीक है। ऐसे बैक कर देता हूँ मैं। और अब मुझे हाथी की साउंड इफेक्ट की जरूरत है तो उस पर क्लिक करूंगा। एलिफेंट, अब उसके सामने एक बटन है, उस पर क्लिक कर दूंगा तो वो साउंड इफेक्ट ऐड हो जाएगा, ऐड, ठीक है। तो अभी तो वो प्ले करूंगा तब देखेंगे हम कैसा है। अभी स्वाइप करेंगे तो हम उसकी आवाज को एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आपको ऐसा लग रहा है कि साउंड इफेक्ट इतना तेज है कि आपकी आवाज दब रही है तो आप उसे कम कर सकते हो। 50% seat control. 50%.
जैसे उसने बोला 50% 50%, तो ये 50% का मतलब है वीडियो की आवाज़ भी है 50% और साउंड इफेक्ट भी है 50%, है ना। तो अगर आपको कम करना है साउंड इफेक्ट तो ये रहा सी कंट्रोल। 50% सी कंट्रोल। वॉल्यूम की जो है उनकी मदद से आप उसे कम कर सकते हैं। तो जो भी आपको जैसा सही लगे, आपकी इच्छा के ऊपर है वो, तो आप उतना उसे रख सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ प्ले बटन दबाते हैं। और एक बात और बता देता हूँ, अगर आपको इसे डिलीट करना है तो भी आप अभी इसे कर सकते हो, नहीं तो जब वो साउंड प्ले होता रहे तब आप उसे डिलीट कर सकते हो। वो भी मैं दिखा दूंगा सब आपको। 50% प्ले करते हैं। और कई सारे हथियार जो रहते हैं आदमियों की आवाज भी है और हथियार जो रहते हैं उनकी आवाज भी है। एक साउंड और लगा देता हूँ। कॉम्पैक्ट म्यूजिक बटन कहाँ है? कॉम्पैक्ट म्यूजिक, इस पे गए हम। शॉटगन ये लगा देता हूँ। डबल टैप किया उसके सामने वाले बटन पे, वो भी ऐड हो गया। और इसकी आवाज में थोड़ी सी कम कर देता हूँ अभी। 50% सी कंट्रोल से। Use volume keys to adjust. C control available. Use swipe up then right to view. 65% C control. 75% C control. तो ये जो इंक्रीज हो रही है 80% C control. ये वीडियो की आवाज है मेरी। 85% वीडियो हो गया। अब देखिए रिवर्स मतलब स्वाइप करके पीछे जाता हूँ। 80% 20%। जहाँ पहले 50-50 लिखा था वहां पे लिखा है 80 और 20, यानी कि वीडियो की आवाज है 80% और म्यूजिक की आवाज है 20%। तो अब हम इसे प्ले कर लेते हैं। ये एप्लीकेशन एक्सेसिबल तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन एक ट्रिक है, एक मेथड है जिसकी मदद से आप ये जो प्रोसेस है उसको पूरा कर सकते हो। और मैं साउंड इफेक्ट लगा सकता हूँ, फिर तो आप भी लगा सकते हो, ठीक है। तो बस इस वीडियो पे बने रहिए और स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ठीक है, वीडियो खत्म हुए फिर शुरू से आएगा, तब हम देखेंगे साउंड इफेक्ट कैसे लगे। और वैसे आप इस एप्लीकेशन यूज करोगे तो फिर आपको अंदाजा खुद हो जाएगा यूज करते करते, तब आप और अच्छे से इस एप्लीकेशन को चला सकोगे। बस इसमें ये एक इश्यू अगर हट जाए, हो सकता है कि आगे की अपडेट्स में ये हट जाए, रिवर्स फॉरवर्ड क्लिक बटन आ जाए, तब जो है ये पूरी तरह एक्सेसिबल इसे कहा जा सकेगा। तब आप इसमें आराम से लगा सकोगे जो भी आपको साउंड इफेक्ट लगाना है, ठीक है। फिर से प्ले करते हैं, आप देख लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं हाशिम और आप देख रहे हैं यूनिवर्सल टेक्नोलॉजी फॉर ब्लाइंड। और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम वीडियो शो एप्लीकेशन की मदद से वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाते हैं। तो इसकी रिक्वेस्ट बहुत दिन से आ रही थी, कैसे वीडियो शो की मदद से हम साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं, तो आज हम वो देखेंगे, ठीक है। वीडियो शो एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप इसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। 4.6 की इसको रेटिंग मिली हुई है और साइज है 20 MB। स्पेलिंग है इसकी VIDEOSHOW, वीडियो शो, ठीक है। तो इसमें ये चीज मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आप मेमोरी कार्ड में अगर आपके कोई साउंड इफेक्ट है तो उसे नहीं लगा सकते। जो इस एप्लीकेशन में जो है साउंड इफेक्ट दिए गए हैं उनका ही आप यूज कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे साउंड दिए गए हैं, चाहे वो जानवरों से रिलेटेड साउंड हो, कई सारे जानवरों की आवाज है, हाथी की आवाज भी है, और कई सारे हथियार जो रहते हैं आदमियों की आवाज भी है और हथियार जो रहते हैं उनकी आवाज भी है। तो आप ठीक है, तो उस पर मैंने पॉज कर दिया और मुझे लगता है सही से साउंड लग चुके हैं। तो आप चाहे तो डन कर सकते हैं। और डिलीट करना हो तो साउंड जब बचता रहे तब आपको उस पर पॉज करना है उस वीडियो को, तब आप उसमें साउंड इफेक्ट भी डिलीट कर सकते हैं। वो भी मैं दिखा देता हूँ अभी आपको। इनका भी इस्तेमाल कर सकते हो, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। 4.6। तो अब हम ये देख लेते हैं कि अगर साउंड गलत लगा है तो उसे डिलीट कैसे करेंगे, ठीक है। तो जब साउंड प्ले होता रहे तभी हमें वीडियो को रोकना है। HOW, वीडियो शो, ठीक है। तो इसमें ये चीज मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें मेमोरी कार्ड में अगर आपके कोई साउंड इफेक्ट है तो उसे नहीं लगा सकते। जो इस एप्लीकेशन में जो है साउंड इफेक्ट दिए गए हैं उनका ही आप यूज कर सकते हो। और इसमें बहुत सारे साउंड दिए गए हैं, चाहे वो जानवरों से रिलेटेड साउंड हो, कई सारे जानवरों की आवाज है, हाथी की आवाज भी है, और कई सारे हथियार जो रहते हैं आदमियों की आवाज भी है और हथियार जो रहते हैं उनकी आवाज भी है।
तो ठीक है, मैंने सही टाइम पे उसे रोक दिया जब साउंड प्ले हो रहा था। तो आपको भी ऐसे ही जल्दी से उसे रोकना होगा वीडियो को, तो आप तैयार रहें। जैसे वो साउंड इफेक्ट बचे जो आपको डिलीट करना है, बस आप वीडियो पे डबल टैप करके उसे रोक दें, ठीक है। फिर जहाँ कॉम्पैक्ट बटन जो है, जहाँ से हमने म्यूजिक ऐड किए थे, उस पर डबल क्लिक करेंगे आप। क्लिक करके आप उसे डिलीट कर सकते हैं। और ऊपर जो सी कंट्रोल है उससे साउंड अगर आपको फिर से एडजस्ट करना है तो वो भी कर सकते हैं। और यहाँ से इस पे डबल क्लिक करोगे तो डिलीट हो जाएगा। यू श्योर टू डिलीट? नो, यस, नो कर देता हूँ। तो बस यही है, मेहनत थोड़ी आपकी ज़्यादा लगेगी पर आपका काम हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं वीडियो में छोटे छोटे साउंड इफेक्ट ऐड करना तो ये एप्लीकेशन की मदद से आप कर सकते हो, है ना। बस बस इसमें कमी है कि रिवर्स फॉरवर्ड नहीं कर सकते हम। हो सकता है कि आगे ये सॉल्व हो जाए। और मैं खुद भी कोशिश करूंगा कि डेवलपर को अगर ईमेल कर सकूँ, हो सकता है कि वो अगर ये फीचर ऐड कर दे तो ये एप्लीकेशन विजुअल इम्पेयर्ड के लिए भी जो है कुछ हद तक एक्सेसिबल हो जाएगी। तो ये वीडियो यहीं तक था। कोई भी और क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन पसंद आए तो प्ले स्टोर से या डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लेना उन लोगों से कह रहा हूँ जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है। तो अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।